से कादिरपुर चिमना रोड जो पहले बुरी तरह टूट फूट का शिकार था। लोगों को डेली आने जाने में दुश्वारी होती थी और जब बारिशें ज्यादा आती थी तो रोड पुल मस्सा कोटा पर पानी जमा ज्यादा हो जाता था। लोगों को मुश्किलात का सामना करना पड़ता था, लेकिन अब राना हाजी मोहम्मद फराज नून की मेहनतों और कोशिशों से रोड की तामीर का सिलसिला शुरू करवा दिया गया है। रोड पे काम जारी और सारी है। राना साहब का कहना है कि इस रोड को जल्द अज जल्द मुकम्मल किया जाएगा। अब लोग खुश हैं। उनका कहना है कि हमारे रोजगार में आसानी हो गई है। हम राना साहब का बहुत बहुत दिल से शुक्रिया अदा करते हैं।